ये स्कूल खांसने जा रहा है या पढ़ने? क्या करें, मौसम बदलते ही खांसी बार बार आ जाती है। इसका कारण सिर्फ बदलता मौसम ही नहीं, बढ़ता पोल्यूशन भी है। ऐसे में लीजिए 100% आयुर्वेदिक मुल्तानी कुका, कफ सिरप, तुलसी, वसा, कुलंजन, यस्ती मधु, पिपली के गुणों से भरपूर, जो खांसी पर करे तुरंत असर, ताकि बदलते मौसम के साथ आप न बदलें।